हेलो गाइस, वेलकम टू अवर चैनल एग्रीवर्ड। तो चलो आज आपको करा देते हैं अपना किचन गार्डन का टूर। तो इधर लग रहे हैं खीरे। ये खीरे की बेल है सारी। इधर लग रही है शिमला मिर्ची। इधर लग रही है फली। धूप बहुत ज़्यादा होती है दिन में, इसलिए वीडियो नहीं बना पाते हैं। देखो ये धूप के मारे पत्ते कैसे जल गए हैं। डेली पानी पे लगाना पड़ता है, फिर भी ये हालात हैं। तो इधर छोटे छोटे हमारे पास मेहमान आ गए हैं किचन गार्डन में। ये देखो